दोस्तों, अगर आपके पास ओला का स्कूटर है एंड उसके ब्रेक में से आवाज़ आती है तो मैं आपको बताऊंगा वो आप कैसे ठीक कर सकते हो। तो ये स्क्रैचिंग की नॉइस आती है क्योंकि ब्रेक पैड्स एंड जो डिस्क है उसके बीच में डस्ट पार्टिकल्स आ जाते हैं जिसकी वजह से वो आवाज़ आती है। तो आपने करना क्या है कि इसको प्रेशर वॉश करना है। अगर आपके पास घर पे प्रेशर वॉशर है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, बाल्टी वाला पानी यूज़ कर सकते हो, गार्डन हाउस यूज़ कर सकते हो। तो उसे साफ़ करने के बाद आपने उसके ऊपर ऑटोमोबाइल शैम्पू होता है वो स्प्रे करना है डिस्क ब्रेक के ऊपर। उससे ये होगा कि जो डस्ट है वो आपके शैम्पू के साथ अटैच हो जाएगी एंड बाद में जब आप उसको पानी से साफ़ करेंगे तो सारी डस्ट वगैरह निकल जाएगी। अगर आप ये खुद नहीं करना चाहते तो आप बाज़ार से भी वॉश करवा सकते हैं। मेन रीज़न यही होता है कि डिस्क के एंड पैड्स के बीच में डस्ट आती है जिसकी वजह से स्क्रैचिंग की नॉइस आती है। सो इस तरह की और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच।